LG की CRT टीवी है, इसमें 9 साउंड में आया था और इसमें 2006 साउंड की आईसी लग रही है, बट लेकिन साउंड की आईसी ख़राब नहीं थी हमारी। यहाँ पे एक 100K की रेजिस्टेंस बीच में लग रही है जो मोटी सी है, वो हमने चेंज करी है। ये 100K की रेजिस्टेंस ख़राब थी इसके अंदर। 100K की रेजिस्टेंस हमने चेंज करी, साउंड हमारा ओके हो गया है। और EST केप भी हमने चेंज किया है और पेस्ट लगाया है बढ़िया से। ये भी हमारा टीवी ओके है, फाइनल चल रहा है बढ़िया।